हेलो जी, आज हम लोग 10 क्लास की कंप्यूटर साइंस की बुक शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें आज हम लोग चैप्टर नंबर 1 के ओवरव्यू को देखेंगे। 10 क्लास की बुक में आपको 5 चैप्टर्स देखने को मिलेंगे, जिसमें सबसे पहला है इंट्रोडक्शन टू प्रोग्रामिंग, दूसरा है हमारे पास यूज़र इंटरफेस, तीसरा है आप लोग के पास कंडीशनल लॉजिक, फोर्थ वन है आप लोग के पास डेटा एंड रिपीटेशंस, एंड फिफ्थ वन आपको देखने को मिलेगा फंक्शंस। एक एक करके टॉपिक वाइज आपको यहाँ लेक्चर्स की वीडियोस मिल जाएंगी आप लोगों को। और आज हम लोग चैप्टर नंबर 1 के ओवरव्यू को देखते हैं हमारे पास कि चैप्टर नंबर 1 का ओवरव्यू क्या है। और थोड़ा मैं जूम कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को देखने में आसानी हो। और इज दिस इनफ? ओके। तो यूनिट इंट्रोडक्शन में आपको देखने को मिलेगा कंप्यूटर्स हैव बिकेम एन इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ आवर डेली लाइव्स। दे कैन हेल्प अस टू सोल्व सेवरल प्रॉब्लम्स रेंजिंग फ्रॉम कॉम्प्लेक्स मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स एंड सर्चिंग ऑन द इंटरनेट टू कंट्रोलिंग एंड ऑपरेटिंग सैटेलाइट्स एंड रॉकेट लॉन्चर्स। कंप्यूटर आप लोग देखोगे हर फील्ड में, ज़िंदगी की हर फील्ड में आपको देखने को मिलेंगे। कोई ना कोई छोटे मसले को हल कर रहे हैं, कोई ना कोई बड़े मसले को हल कर रहे हैं। हर मसले को हल करने के लिए आपको कंप्यूटर्स देखने को मिलेंगे। इन रियलिटी कंप्यूटर्स आर नॉट वेरी स्मार्ट एट देयर ओन। कंप्यूटर भाई एक मशीन है, एक डब्बा है, एक डम मशीन है, उसको और कुछ नहीं पता। तब तक कुछ नहीं पता जब तक हम उसको कुछ नहीं बताते। इन ऑर्डर टू परफॉर्म ऑल द टास्क दे हैव टू बी फीड अ सीरीज ऑफ इंस्ट्रक्शंस बाय ह्यूमंस। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग या वो जिन्होंने कंप्यूटर को बनाया है, तो हम लोग कंप्यूटर के अंदर सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को फीड करते हैं। का क्यों? विच टेल देम, जो उनको बताते हैं हाउ टू बिहेव एंड परफॉर्म व्हेन फेस अ पर्टिकुलर टाइप ऑफ प्रॉब्लम। कि भाई किसी खास किस्म की कोई प्रॉब्लम आए तो इन लोगों ने ऐसे बिहेव करना है, या ऐसे कोई परफॉर्म करना है, या ऐसे कोई नोटिफिकेशन दे देना है। और ये जो सीरीज ऑफ इंस्ट्रक्शन है, इन्हें हम क्या कहते हैं? कंप्यूटर प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर। तो ये आपकी छोटी सी सॉफ्टवेयर की डेफिनेशन आप लोग के पास कि भाई सॉफ्टवेयर क्या है, एक प्रोग्राम क्या है? वो सीरीज ऑफ इंस्ट्रक्शंस जो ह्यूमंस कंप्यूटर के अंदर फीड करते हैं। और ऐसा प्रोसेस, द प्रोसेस ऑफ फीडिंग एंड स्टोरिंग दीज इंस्ट्रक्शंस इज नोन एज कंप्यूटर प्रोग्रामिंग। ऐसा प्रोसेस जिसके अंदर ह्यूमंस इंस्ट्रक्शंस को फीड कर रहे हैं, कंप्यूटर में टाइप कर रहे हैं, कोड कर रहे हैं, कंप्यूटर को बता रहे हैं कि कंप्यूटर के ने इन प्रॉब्लम्स में ये इंस्ट्रक्शंस को एग्जीक्यूट करना है, तो ये क्या होगी? कंप्यूटर प्रोग्रामिंग। एंड सिंपल सी बात है भाई, ऐसा बंदा जो प्रोग्रामिंग कर रहा है हमारे पास, यानी कि द पर्सन हु नाउ हाउ टू राइट अ कंप्यूटर प्रोग्राम करेक्टली, ऐसा इंसान जिसको पता है भाई कंप्यूटर का प्रोग्राम कैसे और किस तरह सही लिखना है हमारे पास, तो उसको हम कहेंगे प्रोग्रामर। प्रोग्रामर अगर आप लोग बढ़ना चाहते हो, आगे कंप्यूटर के फील्ड में जाना चाहते हो, तो आप कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज देख लो, हर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के कॉन्सेप्ट सेम होंगे जो आप इस किताब में पढ़ोगे। कहते हैं कंप्यूटर्स आर नॉट अंडरस्टैंड इंग्लिश, उर्दू और एनी अदर कॉमन लैंग्वेज दैट ह्यूमन यूज फॉर इंटरेक्टिंग विद ईच अदर। जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूँ, मैं उर्दू में बात कर रहा हूँ, हो सकता है इंग्लिश में भी कुछ वर्ड्स इस्तेमाल करूँ। तो कह रहे हैं कंप्यूटर्स जो हैं वो ना तो इंग्लिश समझते हैं, ना तो उर्दू समझते हैं, ना कोई और कॉमन लैंग्वेज समझते हैं। तो भाई कंप्यूटर समझते क्या है? दे हैव देयर ओन स्पेशल लैंग्वेज डिज़ाइन बाय द कंप्यूटर साइंटिस्ट। उनके पास कुछ अपनी स्पेशल लैंग्वेजेस हैं हमारे पास, जो किसने डिज़ाइन की हैं? कंप्यूटर साइंटिस्ट ने। चंद स्पेशल लैंग्वेजेस अब कौन सी? जैसे आप लोग इस किताब में पढ़ोगे सी लैंग्वेज। एंड प्रोग्रामर्स राइट कंप्यूटर प्रोग्राम्स इन देयर स्पेशल लैंग्वेजेस। और प्रोग्रामर्स जो होते हैं, जिन्होंने हमें देखा है अभी, जो प्रोग्राम्स लिखते हैं हमारे पास सही तरीके से, तो वो किस में लिखते हैं? हमारे पास डिफरेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में, जिसमें जावा, सी प्लस प्लस, सी शार्प, पाइथन। और अगर आपको किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का पता है तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और भी बहुत सारी आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस देखने को मिलेंगी। इन दिस बुक वी आर यूजिंग सी लैंग्वेज टू राइट कंप्यूटर प्रोग्राम्स। दिस चैप्टर इस बुक में हम लोग सी लैंग्वेज के बारे में पढ़ेंगे, और सी लैंग्वेज क्या है, कैसे है, उसके बारे में बात करेंगे। तो अगर कोई भी क्वेश्चन हो आपका, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हो। और मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।